नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप दोस्तों अस्ट्रा माइक्रोवेव प्रोडक्ट्स लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों ये शेयर दोस्तों अभी फिलहाल 775 रुपीज़ में कंपनी ट्रेड कर रही है। इस कंपनी पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर 0.88% प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके दी है। पिछले 5 दिन में 6% गिरावट था, लास्ट 1 मंथ में 3% गिरावट, लास्ट 6 मंथ में दोस्तों 19% की गिरावट। ठीक है, लास्ट 1 ईयर में पिछले लास्ट 1 ईयर में भी इस कंपनी पर 28% का प्रॉफिट कंपनी जनरेट करके दिया था। पिछले 5 साल में 827% रिटर्न था। ठीक है, 2004 में कंपनी मार्केट में लिस्टेड हुआ था 27 रुपीज़, वहाँ से लेकर अब तक 2670% की रिटर्न कंपनी जनरेट करके दिया है। इस कंपनी की मार्केट कैप 7354 करोड़ की मार्केट कैप है। बुक वैल्यू ₹103, ROE 15%, फेस वैल्यू ₹2, डिविडेंड यील्ड 0.26%। प्रॉफिट 2023 मार्च में 96 करोड़ का प्रॉफिट था। ठीक है, वहाँ से बढ़कर 2024 मार्च तक 159 करोड़ तक इस कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पर इंक्रीज हो चुकी है। इस कंपनी पर इन्वेस्टर दोस्तों सबसे ज़्यादा यहाँ पर प्रोमोटर्स निवेश किए 6%, FIS 5%, DIS 14%, पब्लिक लोग 72%। टोटल नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग 99,071 नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग इस कंपनी पर निवेश किया है। दोस्तों इस कंपनी की सेक्टर दोस्तों इस कंपनी भी एक एरोस्पेस एंड डिफेंस सेक्टर में इस कंपनी काम करता है। दोस्तों मिड कैप कंपनी है। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कर सकते हैं लॉन्ग टर्म की नज़र से। दोस्तों मेरा वीडियो में दोस्तों एक स्टॉक भी दोस्तों शॉर्ट टर्म के लिए मैं रिकमेंड नहीं करता हूं। दोस्तों सभी स्टॉक दोस्तों आप लोगों के लिए लॉन्ग टर्म की नज़र से देख दिए। एक स्टॉक दोस्तों अच्छी खासी रिटर्न भी आने वाले टाइम में दे सकते हैं, बट एक स्टॉक दोस्तों बहुत बड़ा गिरावट भी आ सकते हैं। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश करना पड़ेगा दोस्तों। थैंक यू, धन्यवाद।